खालिस हिंदुस्तानी डिश इंडियन करी का ब्रिटेन अब पूरी तरह मुरीद हो चुका है और इसका सबूत है यूके करी अवार्ड के समारोह में ब्रिटिश पीएम डेविड कैमरून की मौजूदगी। यूके में 10,000 रेस्टोरेंट्स हैं और इनमें काम करते हैं 80,000 कर्मचारी। इन रेस्टोरेंट से हर साल देश की इकोनॉमी को 3.6 बिलियन पाउंड की मदद मिलती है। रेस्टोरेंट्स को इसी वजह से यहाँ काफी सम्मानित काम समझा जाता है। इसी कड़ी में हर साल दिया जाने वाला ब्रिटिश करी अवार्ड इस साल भी दिया गया। देश में टेस्टी करी बनाने वाले रेस्टोरेंट्स को ये अवार्ड मिला। इस इवेंट में यूके करी इंडस्ट्री के नाम चीन इनामली थे, जबकि शो को होस्ट किया हु वांट्स टू बी अ मिलियनेयर्स के होस्ट क्रिस टेनेंट ने। साथ ही कैमरून ने इस मौके पर ब्रिटेन में भारतीय शेफ्स की कमी का मुद्दा भी उठाया। They are, as I put it, the Oscars of British curry, and it's great to be back tonight. And NM, you have once again put on an amazing spectacle, and I'd like to say a big thank you to all of you who work in this great industry, because that is what we're celebrating tonight. 10,000 restaurants up and down our country, £3.5 billion worth of turnover, 2.5 million customers every week. Or let me put it in a slightly more mouth-watering way, I reckon that is about 31 million chutney trays, 62 million naan breads, 160 million poppadoms, as we say in Westminster, a light lunch. I am, of course, as you said, an enormous curry fan myself. I've just come from that kitchen where I met the chefs hard at work getting the food ready for tonight. And I can tell you, you have got an amazing feast coming up this evening. And given what Samantha says about my cooking and about my Kerala fish curry, I promise I had very little to do with preparing it. Yeah, I think when I started, I have a lot of emotion of this sector. I see my forefather when they came in. They never even dream of to have, you know, little recognition. They all came here to make money, go home. And from that, the people really abused them in many sense. You know, the curry was something like reference point of discrimination in many sense. So those emotions drive me what actually I've done. You know, I said, no, I will make sure. I'll prove it to you. It's not what you think. And I feel that there's emotion drive me. And yes, there's a pain in the journey of doing this. And this is my 9th year. And you see the how I turn around and how I make this different. इस अवार्ड में 10 कैटेगरी रखी गई थी, जिनमें सभी नामचीन ब्रिटिश रेस्टोरेंट्स ने हिस्सा लिया। जिन रेस्टोरेंट्स को अवार्ड मिला उनमें कर्मा विहड वन, स्कॉटलैंड का बेस्ट स्पाइस रेस्टोरेंट, गेट शेड का नॉर्थ ईस्ट ट्रेवल, मेम साब रेस्टोरेंट लिसेस्टर, मिरिस्टिका रेस्टोरेंट ब्रिस्टल, वेस्टर्न हैम कैंट का न्यू कमर रेस्टोरेंट शंपन फोर और बेनारस रेस्टोरेंट बर्कले स्क्वायर शामिल है। मुझे बहुत अच्छा लगा। मैं ये बहुत गर्व का फीलिंग विषय है कि हम इस अवार्ड को ले पाए। मेरे रेस्टोरेंट को बहुत फ़र्क पड़ेगा, लोगों को पता चलेगा कि उन्होंने क्या किया। आई एम होपिंग कि ये दिस विल बी एन इंस्पिरेशन फॉर द यंगर शेफ्स हु आर वर्किंग फॉर मी। मेरी टीम के लिए, लोगों से ज़्यादा आई थिंक मेरी टीम पे बहुत ज़्यादा फर्क पड़ेगा। ये उनका मनोबल बढ़ेगा और वो लोग और अच्छी तरह से काम करेंगे। इस अवार्ड फंक्शन में ब्रिटेन के 100 नामचीन लोग मौजूद थे, जिनमें ब्रिटिश पीएम डेविड कैमरून के अलावा रेस्टोरेंट मालिक, सेलिब्रिटीज, नेता और बिजनेस टाइकून्स भी मौजूद थे। ब्रिटिश करी अवार्ड साल 2005 में शुरू हुए थे। पिछले 8 साल में इसमें हिस्सा लेना बड़ी प्रेस्टीजियस की बात मानी जाती है। इस बार अवार्ड दिए जाने के दौरान अपने पसंदीदा रेस्टोरेंट्स को जीतते देखने के लिए आम लोग भी मौजूद थे। We're here courtesy of the Raj. Had a lovely evening, lovely dinner. Hope to come again. I'm a vegetarian, so I like anything. Actually, I quite like a very plain vegetable korma, but lovely. The event was fantastic. I mean, I've not been before, and the scale of the event was unbelievable. And the standard of the entries, I think, as well, was something that really, really shone through, and the quality of the cooking. I've been lucky enough to go to some of the shortlisted restaurants and really testify to quite how good they are.
करी अब ब्रिटिश खान पान का नायाब हिस्सा बन चुकी है। है तो ये भारत के ही खानों से प्रेरित, लेकिन अब इसका जो स्वाद है वो यहाँ के लोगों के स्वाद के अनुसार बनाया जाता है। कुछ ऐसी डिशेस भी हैं जो भारत में कभी बनी ही नहीं, लेकिन अब शायद वो समय आ गया है कि भारत और ब्रिटिश के स्वाद को मिला के जो इंडियन खाना बनता है उसे इंग्लिश खाना कहा जा सकता है, जो हो सकता है अब यहाँ से दूसरी जगहों पर भारत में भी हो सकता है वापस जाए और इसे कहें इंग्लिश करी क्विज़ीन। लवीना टंडन, आज तक लंदन। तालिबान के खिलाफ आवाज उठाने वाली मलाला यूसुफजई और उनकी दो दोस्तों को एक और खास सम्मान से नवाजा गया। मलाला और उनकी दोस्तों कायनात रियाज और शाजिया रमजान को ब्रिटेन का प्रेस्टीजियस GG2 हैमर अवार्ड दिया गया। पाकिस्तान में तालिबान की दहशतगर्दी के खिलाफ आवाज उठाने में मलाला की दोस्त कायनात और शाजिया ने भी गजब की बहादुरी दिखाई। इनसे एक्सक्लूसिव बातचीत की हमारी संवाददाता लवीना टंडन ने। मेरे साथ हैं कायनात रियाज और शाजिया रमजान, जो मलाला यूसुफजई के साथ थी जब उनके ऊपर अटैक हुआ, यानी इन लोगों सबके ऊपर अटैक किया था तालिबान ने, और आज ये यहाँ खड़ी है और इन्हें मिला है सबसे पावरफुल व्यक्ति का अवार्ड। कैसा लग रहा है? मुझे बहुत खुशी हो रही है कि मुझे यकीन नहीं आ रही कि मुझे ऐसे अवार्ड मिल गया है। और मैं एक मामूली सी लड़की थी, लेकिन मैं बहुत ऊपर गई और ये सारी दुनिया की दुआएं हमारे पास। और मलाला जो है उसने बहुत बहादुरी की काम किया है, क्योंकि पाकिस्तान में लड़कियों की तालीम जो थी वो बिल्कुल अच्छी नहीं थी। तो आफ्टर मलाला इंसिडेंट जो है पाकिस्तान में लड़कियों की तालीम बहुत आम हो चुकी है, और ज़्यादा फादर ये समझते हैं कि अगर मलाला लड़कियों के लिए इतना सब कुछ कर सकती है, अपनी जान भी दे सकती है, तो हमारे बेटे आप क्यों नहीं। तो बहुत फादरों की जो माइंड है वो चेंज हो चुकी है, और मुझे बहुत खुशी हो रही है कि बहुत सी लड़कियां जो है वो अभी तालीम हासिल करेंगी। तो मुझे बहुत खुशी हो रही है और इंशाल्लाह हम सब मलाला के साथ हैं, और मलाला जो है वो अपनी तालीम का जो है वो जारी रखेंगे, और शाजिया और मैं हम सब उनके साथ हैं और इंशाल्लाह आगे भी रहेंगे। और मैं दुआ करती हूँ कि हम तीनों जो है वो हमें दूसरी बहनों के लिए भी काम करें और वो हमारे लिए तालीम हासिल करें। हम अपनी तालीम के साथ साथ दूसरी बहनों के लिए भी दुआ करें कि वो भी फ्यूचर में कुछ बन सके और कुछ ऐसे कर सके कि दुनिया में भी वो कुछ करनी कर सकती है। आप अभी क्या कर रहे हैं? अब आप कहाँ एजुकेट कर रहे हैं उसके बाद, इस इंसिडेंट के बाद, क्योंकि खूब उठाइए और मुझे लगता है आप सबकी ज़िंदगियाँ बदल गई। हमारी ज़िंदगी बहुत ही बदल गई है, लेकिन अब हम यहाँ पे यूके में हैं, अटलांटिक कॉलेज में अपनी एजुकेशन हासिल कर रहे, अपनी तालीम हासिल कर रहे हैं। हम अपने लिए तालीम हासिल कर रहे हैं कि हम भी कुछ कर के कुछ बन सके, और हम पाकिस्तान के बच्चों के लिए भी ये काम कर रहे हैं कि हम उनकी एजुकेशन को आम कर सकें। हम ये कह सकें कि ये कोई पाबंदी नहीं है आप लोगों पे कि जब आपको आज़ाद किया जाए तो आप तभी तालीम हासिल कर सकते हैं, अगर आपको आज़ाद ना किया जाए तो आप तालीम नहीं हासिल कर सकते। हम ये कहना चाहते हैं, मैं, मेरी फ्रेंड और स्पेशली मलाला, जिसने इस जदोजहद को आज़ाद किया और जारी किया, और उसने कहा कि ये हो सकता है, ये पॉसिबल है, हम उसका भी बहुत शुक्रिया अदा कर रहे हैं। उसकी वजह से हमें भी हिम्मत मिली और दूसरी लड़कों को भी हिम्मत मिलेगी कि आज फ़ख्र से एक बाप कहता है कि ये मेरी बेटी है, मलाला भी मेरी बेटी है, और मैं अपनी बेटी को मलाला जैसे बनाना चाहती हूँ। मलाला ने तो बानी दी है तो पाकिस्तानी और जो लड़की है उसके लिए दी है, एवरीवन के लिए दी है। ये नहीं दी है कि सिर्फ पाकिस्तानी लड़कियों के लिए उसने दी है, उसने कहा है कि बस पाकिस्तानी लड़कियाँ ही जाएंगी, उसको कुर्बानी दी है तो हर किसी के लिए दी है जी, और आगे भी हम कुर्बानी देंगे इंशाल्लाह। ब्राज़ील में 2014 के फुटबॉल वर्ल्ड कप में इस्तेमाल होने वाला स्टेडियम कल ढह गया। हादसे में 3 लोगों की मौत हो गई, जबकि कई घायल हुए हैं। हादसा साओ पोलो शहर में हुआ। इस हादसे से स्टेडियम के एक बड़े हिस्से को नुकसान पहुंचा है। इससे स्टेडियम में वर्ल्ड कप का पहला मैच होने वाला था, जिसमें 20,000 सीटें टेम्पररी तौर पर लगाई गई थी। फीफा ने ब्राज़ील को इस साल दिसंबर तक सारे स्टेडियम तैयार करने को कहा है। चीन में एक बेकरी वर्कर की जान पर बनाई जब उसका हाथ एक मशीन में जा फंसा। ये महिला कर्मचारी बेकरी में काम कर रही थी, इसी दौरान मशीन की स्विच दबाने के बाद उसका हाथ मशीन में ही जा फंसा। उस महिला के हाथ को सुरक्षित बचाने के लिए घंटों मशक्कत करनी पड़ी। हाथ हालांकि सलामत मशीन से बाहर निकल आया है, मगर उसे काफी चोटें पहुंची हैं।
अमेरिका और कनाडा के बाद अब सोनी का गेम कंसोल प्लेस्टेशन 4 ऑस्ट्रेलिया और यूरोप में भी लॉन्च होने को है। इसे 29 नवंबर को ऑस्ट्रेलिया और यूरोप में लॉन्च किया जाएगा। अमेरिका में इसे 15 नवंबर को बाजार में उतारा गया था। लोगों ने इसे हाथों हाथ ले लिया। सोनी ने प्लेस्टेशन गेमिंग कंसोल में 7 साल बाद कोई बड़ा बदलाव किया है। कंपनी का दावा है कि इससे गेमर्स को यकीनन बेहतर तजुर्बा होगा। प्लेस्टेशन 4 की सीधी टक्कर माइक्रोसॉफ्ट के एक्स बॉक्स की नई सीरीज से है। अमेरिका के बड़े त्योहार थैंक्सगिविंग के दौरान दो परिंदों को राष्ट्रपति से मिला है जीवनदान। ये परिंदे दो टर्की हैं। थैंक्सगिविंग अमेरिका के सबसे बड़े फेस्टिवल्स में से एक है। इस दौरान टर्की के मांस को पकाकर खाने का चलन है, लेकिन अमेरिका के राष्ट्रपति भवन व्हाइट हाउस में इसकी शुरुआत से पहले राष्ट्रपति बराक ओबामा ने दो टर्कियों को माफी दे दी। ये बरसों से चली आ रही परंपरा का हिस्सा है जब राष्ट्रपति दो टर्की को जीवन दान देते हैं। अमेरिका में होने वाली है एक खास किताब की नीलामी। ये वो किताब है जो अमेरिका में पहले प्रिंट होने वाली बुक मानी जाती है। इसे सन 1640 में प्रकाशित किया गया था। आकार में बेहद छोटी इस किताब की बोली करोड़ों रुपए में लगने की उम्मीद जताई जा रही है। इस किताब पर मालिकाना हक बोस्टन शहर की ओल्ड चर्च का है।